class 7 and our topic is our lesson is lesson 4 and lesson name is watching the weather watching the weather and page number 17 to 18 page lesson name watching the weather. First of all, I hope that you all are very well, and I think is everybody ready to start? Yes, okay. Now let's begin our work. Lesson 4, page number 17. And lesson name is watching the weather. Watching the weather. Lesson name is watching the weather. Okay. Now, first of all, we will read this this lesson. So be careful. Now, page number 17, lesson 4, watching the weather. Watching the weather. This passage is taken from the book called Watching the Weather. He paragraph, he passage, khanyo bhai wae, kitab Watching the Weather by James Bronson. Two children, Babar, John and John, have been asking their father, पुछी रहा हुआ पांजे पी का lot of questions, तमाम घना सवाल about the weather, मौसम बाबत. He is a pilot. He is a pilot on an aircraft belonging to the big airline. And he is a pilot on an aircraft. He pilot aircraft belonging to a big airline. He kavadi airlines sa taluk rakhande. And so he is able to explain. Tankar he like ho in a khe bayan karanji. Now air and wind. Hawa. Ain zor sa zor bari hawa tez hawa putra. We will begin with the wind. Asi shuru kanda si hawa sa tez hawa sa. How do you know? Cha tama jano ta when there is a wind. Kithe hawa hai. What do you see or feel? Cha tama disi sago ta ya mehsoos kare sago ta ya mehsoos kare ta cha tama diso ta ya mehsoos kare ta. You can hear it rushing past the house. तवां या बुद्धि सगो था घर खां तेज रफ्तार ये सां पास थींदे गुजरंदे एंड इन द ट्रीज आई वणन में यू कैन फील इट तवां या महसूस करे सगो था अगेंस्ट यू पांजे खिलाफ पांजे मुखालिफ में एंड यू कैन सी आई तवां दिसी सगो था इट या ब्लोइंग थिंग्स से मना ब्लोइंग थिंग्स से शेन के लगन जे बाबत अबाउट बाबत बट यू कांट see anything doing it par tama yo natha risi saga risi sago taya kehdi she kare rahi hai kare sage ti ya kare rahi hai answer john john jawab dino try waving your hands quickly try waving your hathan ke le rahne ji putra lojne ji koshish kayo jaldi sa said his father hun je pi jayo both john And John waved their hands. John and John panjan hathan ke lodayo. Then unakha poi they folded some paper to make fence. Unakha poi nan kuch pana modya pakhan thayan lai. And waved the fence about. Ain lehraya ludaya pakhan babat pakhan jiya. This felt even more. Unan mehsoos kayo vadika like the wind. Jiya hawa. It blew John's hair. जोन्स जा वार मतलब हेयर हेयर वार उडामिया बाबत एंड मेड अ फायर ब्लेज अप आईए ठायो जी एक मथे बाय भड़के थी दे वर एबल टू मूव वे लाइक हुआ चुरपुर करण जे टेबल टेनिस बाल बाल सा अलोंग गडो गड एंड कीप अ बैलून इन द एयर आई फुकणो रखियो हवा में देयर इज समथिंग व्हिच फील्स लाइक अ विंड इतने का शे आए जेका तमा महसूस कर सको था जी एक जी तेज हवा एंड मोस्ट थिंग्स अबाउट एज द विंड डज आई शेयो चुरपुर कन थियो जी
तेज़ हवा लगे थी या शुरू थे दे सेड उन्हें चयो बट वी कांट सी एनीथिंग पर असां काश दिसी नथा सके सो हाउ कैन देयर बी एनीथिंग देयर ते करे उहे शयूं कीअं हिते मौत थी सघनि थियूं हाउ कम हाउ सॉरी कम इन टू द किचन बावर्ची खाने ॾांहुं अचो सेड देयर फादर उन्हनि जे पीउ चयो ही फिल्ड द सिंक विथ वाटर हिन माना पाणीअ सां भरियो एंड आक्स देयर मदर ऐं पंहिंजी माउ खां पुछियो फार टू एम्प्टी जैम जार्स ॿ खाली भरनियूं वन ऑफ देम उन्हनि मां हिकु शी पुश्ड इन टू द वाटर पाणीअ सां भरियो विथ दी माउथ उन जो ऑफ दी जार डाउन ऐं उन जो ऐं उन बर्नीअ खे उन दॿीअ खे छा जो ढकु मुंहुं छा कयो हेठि कयनि वाट हैज़ हैपन छा थींदो आहे या छा थी रहियो आहे शी ही आक्स हिन पुछियो जॉन एंड जॉन लुक्ड जॉन ऐं जॉन ॾिठो एंड देन उन खां पोइ सेट टुगेदर उन खां पोइ ॿिन्ही चयो द वाटर हैज़ ओनली गॉन इन लिटिल वे पाणी फ़क़ति वञी रहियो आहे थोरे तइदाद में थोरे रस्ते सां वाट कीप्स इट आउट इहो कीअं ॿाहिरि वञी सघे वञे थो वाच ॾिसो सेट देयर फादर हुननि जे पीउ चयो एंटाइल्ड दीप जार ऑन वन साइड ऐं झुकायो बर्नीअ जो हिकिड़ो पासो बिग बबल्स वॾा बबल्स केम आउट ॿाहिरि निकिता एंड द वाटर फिल द जार ऐं पाणी बर्नीअ में हो वाट केम आउट छा ॿाहिरि आयो ही सेड हिन चयो वाए शो एयर हवा द चिल्ड्रेन रिप्लाइड ॿारनि जवाबु ॾिनो द जार वॉज़ फुल ऑफ एयर बर्नी फुल हवा सां भरियल हुई यू सी तव्हां ॾिसो था दियर फादर सेड उन्हनि जे पीउ चयो Now the jar was not empty. बर्नी खाली न हुई It was full of air. या हवा सां भरियल हुई एंड एयर ऐं हवा सां इज ऑल अराउंड अस असांजे चौधारी वी लिव एट द बॉटम ऑफ अ ग्रेट सी ऑफ जार असीं रहूं था हिकु वॾे हवा वारे समुंड जे तरे में वेन जॾहिं आई फ्लाय माए पहिरें जॾहिं मां पंहिंजो जहाज़ उॾायां थो इट गोस थ्रू एयर इहो हवा में वञे थो बट आई डू नॉट गेट द टॉप ऑफ इट पर मां इहो नथो हासिलु करे सघां हिन चोटी इट बिकॉज़ इट बिकम्स थिनर छाकाणि त इहो तमामु हल्को ऐं हल्को थींदो आहे एज़ यू गो जीअं तव्हां वञो था एज़ यू गो जीअं तव्हां मथे वञो था एंड एट लास्ट इट इज़ टू थिन आहे इहो आख़िरकार तमामु हल्को थी वञे टू होल्ड दी प्लेन अप माना जहाज़ खे खणण लाइ एनी मोर वधीक मथे खणण लाइ जॉन ऐं जॉन डेन प्लेट उन खां पोइ खेॾियो विथ जार्स बर्निन सां एंड एयर ऐं हवा सां एंड वाटर ऐं पाणीअ सां कैचिंग बबल्स खे पकड़ंदे फ्रॉम वन जार अनदर हिकु बर्नीअ खां ॿी बर्नीअ में सडनली अचानक दे नोटिस्ड उन्हनि तवजो ॾिनी उन्हनि ध्यानु कयो देट त they could lift up a jar full of water उहे मथे खणी सघिया हिकु बर्नीअ खे हिकु भरियल पाणीअ सां विथआउट दी वाटर बिना पाणीअ जे रनिंग आउट ॿाहिरि ईंदे इफ दी माउथ ऑफ दी जार वॉज़ बिलो दी वाटर इफ जेकॾहिं बर्नीअ जो मुंहुं पुट बिलो अ वाटर वाटर में मतिलबु हेठि हुजे वेन दे पॉइंटेड दिस आउट When जॾहिं दे पॉइंटेड दिस आउट उन्हनि इशारो कयो ॿाहिरि ईंदे देयर फादर शोर देम अ ट्रिक पीउ उन्हनि खे हिकु अटकल ॾेखारी ही स्लिप्ड अ कार्ड हिन तिरकायो हिकु कार्ड अंडर दी माउथ ऑफ दी जार बर्नीअ जे वात जे अंदरि एंड देन लिफ्टेड दी जार ऐं खईं जार खे खयों बर्नीअ खे खयों राइट ऑफ दी वाटर सही न ॿाहिरि कंदे पाणीअ सां वेन ही टुक हिज़ हैंड अवे जॾहिं हिन पंहिंजो हथु परे कयो द कार्ड मच टू द सरप्राइज़ ऑफ द चिल्ड्रन कार्ड ॿारनि खे तमामु घणो हैरान कयो स्टेड ऑन तस्वीर उते ई बीठा रहिया why does it show you थिए थो दे सिरननि चयो एंड वाए डज दी वाटर स्टे इन द जार ऐं पाणी छो बरनीअ में बीठो रहियो आहे बीहे थो वेन दे लिफ्ट इट अप जॾहिं तव्हां हिनखे मथे खयो देट इज़ इहो आहे त बिकॉज़ छाकाणि त एयर हैज़ वेट छाकाणि त हवा में वज़न आहे डियर फादर सेड उन्हनि जे पीउ चयो एंड इट्स वेट
प्रेशर डाउन जैसे इन जो वजन जो प्रेशर हेड थे तो एंड राउंड इन ऑल डायरेक्शंस आई वने तो चौधारी हर तरफ इन प्रेसेस ऑन द बॉटम ऑफ द कार्ड आई दबाए आई प्रेस प्रेशर प्रेसेस ऑन द बॉटम ऑफ द कार्ड आई कार्ड जे तरह के प्रेस कयो तो वने एंड होल्ड इट अप आई इनके पकड़ो वने तो मथे कम एंड लुक अचो आई दिसो इट समथिंग इन द हॉल काशे हॉल में Now the children went with him. बार उन सां गड़ वया and he pointed out an object on the wall. हिने इशारो कयो दीवार ते के शेडा which had a face जिते वो एक face माना मुंह and a pointer आई कसुई. On the face was marked उन जो फेस निशान थियलो लिखियलो यानी देर रेन चेंज ड्राई and some figures आई कुछ तस्वीरों. This is called a barometer. उन के barometer चे तो वने माप करने वारो औजार. Their father told them उन जे पी उन के बुधायो. It means इन जी माना आहे. A weight measure यानी वजन कंदर औजार. It measures द वेट ऑफ द ईयर यो मयर यो मापे तो हवा जे वजन के एंड शोज आई दिखारे तो हाउ मच इट इज प्रेशर डाउन ऑन अस यो असां जे मथा केतरो प्रेशर विजे तो द प्रेशर इज असां में केतरो मतलब प्रेशर द प्रेशर इज नियरली 15 पाउंड्स ऑन एवरी स्क्वायर इंच प्रेशर ऑफ नियरली मतलब दाब वेजो तकरीबन 15 pounds on every square हर यानी चारे तरफ इंच इंच most of the time घने वक्त में most of the time but it is sometimes a bit more पर यो हर वक्त sometimes कदें कदें a bit more वधे तो and sometimes a bit less आई कदें कदें घटजे तो okay their father asked John to fetch a balloon हुनन जे पीए John का पुछो तो फेच अ बैलून फुकड़ो आण लाए हे बिल्यू इट अप हिन यो मथे उड़ायो एंड वेन आई उन जडे ही लेट गो द नेक आई उन जडे उन जी गीचे कडो दे कुड फील द एयर कमिंग आउट एज विंड त उनन महसूस कयो त उन जे बाहर अंदरा बाहर हवा अची रही आए दे वर एबल टू मेक वेव्स ऑन द वाटर इन द सिंक एंड बिलो अ लिटिल बोट ऑफ जॉन्स अलोंग द मोर दे प्रेज्ड द बैलून To harder the wind blew. The more वधीक they pressed the balloon. जीअं फुकड़े के दबायो the harder the wind blew. वधीक the icy मां ॾिठो said John. John चयो the wind is moving air. The wind is moving air. हवा चुरपुर कंदड़ तेज़ हवा चुरपुर कंदड़ हवा आहे the air moves from हवा चुरपुर करे थी from वेयर जिते आई प्रेस हार्ड सख्त दबायूं था ऑन इट इनके टू वेयर नो वन इज प्रेसिंग जैसे उनके को भी न दबा रो है येस हाँ सेड हिज फादर इन पी विंड बिलो विंड्स बिलो फ्रॉम वेयर प्रेशर इज हाई विंड बिलो फ्रॉम वेयर माना हवाओं तेज हवाओं मथे वनो तो जैसे प्रेशर करो टू वेयर इट इज लो जिते घट सो इफ ऑल दी वेदर स्टेशन जबई मौसमी स्टेशनों फाइंड गोलन त वॉट ही वॉट द प्रेशर ऑफ एयर इज द हवा जो प्रेशर दाब केतरो है दे कैन सी फ्रॉम द मैप्स उसी सन था नक्शन से विच वे द विंड्स विल बिलो तो कड़े तरीके में हवा उडामे थी या भड़के थी नेक्स्ट डे बे ढी जॉन एंड जॉन सेट अबाउट मेकिंग अ विंड नेक्स्ट डे बे ढी नेक्स्ट डे बे ढी जॉन एंड जॉन माना मतलब मेकिंग विंड्स हवा ठाण से विंड सो दे आ दे कुड सी ईच डे उन ठो हर ढी विच वे द विंड बिलो तो हवा कड़े तरीके से लगे थी या भड़के थी द पिक्चर शोज हाउ इट इज वॉज मेड लुक एट पेज नंबर 18 बेटा नाउ दिस इज अ पिक्चर स्मॉल ग्लास ट्यूब क्लोज्ड पुट जे तरफ हवा होंगी उन शो ओतो रुख वो उनको प्रेशर ओतो जो तुम उन हिसाब से फेराइंद ओतो फिरंदी They also made a kind of wind. उन्हें पिड़ ठाय kind of windmill to see how fast the wind was blowing. उन्हें पिड़ ठाय एक किस्म की हवा में हलंदड़ चक्की to see how fast कि तेज़ the wind was blowing
त हवा उॾाम मतिलबु भड़की रही हुई या लॻी रही। दे काउंटेड दी नंबर ऑफ टाइम्स, उन्हनि टाइम खे मापियो, ॻणप कई। इट मींट इन जो इट में इट वेंट उहे इहा वई अराउंड दी इन अ मिनट, चौधारे हिकु मिंट में। एंड पुट बोथ दी विंड डायरेक्शन, ऐं रखिया ॿई डायरेक्शन विंड जा तरफ़। द स्पीड ऑफ देयर विंड मिल, स्पीड ऑफ देयर उन्हनि जी विंड मिल जी स्पीड ऑन अ बिग शीट ऑफ अ पेपर, हिकु वॾी शीट पने जी, ईच डे हर ॾींहुं। बिफोर दे वेंट टू स्कूल, पहिरियों उहे स्कूल विया। दे आल्सो नोटिस, उन्हनि तवजो ॾिनी। वाट दी विंड वॉज ड्रॉइंग टू स्मोक, शाह हवा दूं करे रही आहे। ट्रीज़ वणनि में फ्लेक्स झंडा पुट एंड ट्विक्स, तारियूं वण जूं शाखूं पुट, ब्रांचिस ऑफ ट्री। जॉन एंड जून बिगिन टू नोटिस, जॉन ऐं जून तवजो ॾियणु शुरू कई। वेन एयर एंड एयर, हवा ऐं हवा, एयर प्रेशर, हवा ऐं प्रेशर जो दाब, हवा जो दाब, वर यूज़्ड इस्तेमालु थिया हुआ। टाइप्स ऑफ बाईसाइकिल्स, टायर्स ऑफ बाईसाइकिल्स, साइकिलिंग जा टायर, एंड ऑफ कार्स वर ब्लोन अप विथ एयर, ऐं कारनि जा टायर पिणु हवा सां भरियल आहिनि। वेन दी रोड मैन, जॾहिं हिकु रोड वारो माण्हू ब्रोक अप दी रोड, रस्ते खे भञे थो। देयर ड्रिल्स यूज़्ड एयर, उहो ड्रिलूं इस्तेमालु करे थो हवा लाइ। देयर फादर शोर देम, उन्हनि जे पीउ उन्हनि खे ॾेखारियो टू पिणु। द हैमर्स वर्कड बाए कंप्रेस्ड एयर, हथौड़ा कमु कनि था हिकु कंप्रेस्ड एयर जो। टू टाइटन रिवेट्स, माना मज़बूतीअ सां कोका हणनि था आन एरोप्लेन्स, जहाज़नि ते। देयर वर हेयर्स ड्रायर्स, हेयर ड्रायर्स माना वारनि खे ख़ुशि कंदड़, वैक्यूम क्लींज़र, खाली क्लींज़र, एंड इलेक्ट्रिक फैंस ऐं पुट बिजलीअ वारा पखा। विच मेड अ विंड, जेके ठाहिनि था या लॻाइनि था ज़ोर हवा। दे वर एबल टू मेक देयर, उहे लाइक़ आहिनि ठाहिण जे ओन बुक, पंहिंजा किताब, अबाउट थिंग्स शयुनि बाबति, एंड प्लेसिस ऐं जायुनि बाबति। वेयर एयर, जिते हवा, आर विंड तेज़ हवा, वॉज यूज़्ड इस्तेमालु थी हुई। नाओ बेटा पेज नंबर, विच ऑफ दीस स्टेटमेंट्स आर ट्रू एंड विच आर अनट्रू, यू विल फाइंड ऑन योर दिस एक्सरसाइज योर होमवर्क, एक्सरसाइज नंबर ए एंड एक्सरसाइज नंबर बी। नाओ लैंग्वेज स्ट्रक्चर, नाओ लैंग्वेज स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट एंड वर्ब। ओके बेटा, सब्जेक्ट एंड वर्ब। नाओ फर्स्ट बेटा सब्जेक्ट एंड वर्ब। फर्स्ट सब्जेक्ट एंड वर्ब, लैंग्वेज स्ट्रक्चर, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल टीच यू बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ सिंपल सेंटेंस। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ सिंपल सेंटेंस मीन्स all sentences need a subject and a, do you know all sentences need a subject and a verb? Put har jumle ke subject डोर ऑफ वर्क एंड वर्क जी ज़रूरत पवंदी आहे पुट, छा जी ज़रूरत पवंदी आहे? वर्क जी। तव्हांजी एक्सरसाइज़ आहे पुट, सब्जेक्ट
subject and verb. Okay, so now first of all I will tell you subject. A subject is the sentence. A subject is a subject is the person place thing A subject is the person, place, thing or idea that is sentence, is about action. ओके बेटा ॾिसो पुट हर हिकु जुमिले खे ज़रूरत हूंदी आहे पुट सब्जेक्ट जी ऐं वर्ब जी. सब्जेक्ट मीन्स सिंपली डूअर ऑफ वर्क, कम जो कंदड़, काम के करने वाला या जिसके जिसके मुतलिक हम बात करें वो होता है सब्जेक्ट. और जो वर्ब होता है वो होता है वर्ब इज़ अ वर्क या वर्ब इज़ एन एक्शन वर्ड या वर्ब एक कम होंदो आहे पुट सेंटेंस में. एक काम होता है जो काम करने वाला करता है. कौन सा काम कर, काम तो बहुत होते हैं बेटा, कम तो इलाही होना, उठण वेहण खाइण पीअण घुमण. इट इज़ मेनी मोर वर्क्स आर वर्क. सपोज फॉर एग्जाम्पल she जे मुतलिक पुट सां ॻाल्हायूं था. वी टॉक अबाउट शी, सो शी इज़ अ सब्जेक्ट. ओके एंड लव्स, खिले थी, शी लव्स. तो लव मीन्स हंसना, मुस्कुराना, नॉट अ मुस्कुरा, हंसना. तो शी लव्स, वो हंस रही है, राइट. सो नाउ शी लव्स, हुआ खिले थी. शी लव्स मीन्स हुआ खिले थी. सो शी इज अ सब्जेक्ट एंड लव्स इज अ वर्ब. आर यू अंडरस्टैंड? यस, वेरी गुड. डोंट यू वरी बेटा, इट्स सिंपल. Subject is a doer of work and verb is a work or verb is an action word. Now other example, the sun shines. Subject, verb. Okay, now वर्ब हो, सब्जेक्ट हो गया बेटा. काम के करने वाले को हम सब्जेक्ट कहते हैं, जैसे आई, वी, यू, दे, ही, शी या किसी का नेम हो, राइट बेटा. और जो वो काम कर रहा है, वो काम कौन सा कर रहा है, कहिड़ो कम करे रहियो आहे, उनखे असां चवंदा आहियूं वर्ब. ओके बेटा, नाउ वी विल टीच वर्ब. नाउ वी विल टीच verb. Verb show the action or state. Verb means show the action or state, right beta.
Show the action. Action means come. Right? Show the action. Example. He broke the glass. He broke the glass. Na glass bhago todyo to try. Hina me now beta in the sentence which is subject. Do you know in the sentence which is subject? No. Okay. Don't you worry beta. He is a subject. Now broke is a verb and the glass is a object. The glass is a object. The glass is a object. Now object, types of an objects. Types of object. Two. What's it? First, direct object, and second, indirect object. Direct object means direct effect. I say both them in sharp show one what? Cha, ya, kya. Indirect. In a way, sound their home. Kisko, ya, kenke. Now, better. Look beta, basic structure of simple sentence. All sentences need a subject and verb. Need a subject and a verb. Okay, subject. What is subject? Simple definition. Yeah, we say in simply subject is doer of work. Kaam ke karne wale ko hum fail kehte hain. Kamaj ek kandade ke asan fail chamandaun. Not beta, fail chamandaun. काम के करने वाले को हम क्या कहते हैं? फाइल कहते हैं. क्या कहते हैं? फाइल कहते हैं. ठीक है. और जो काम के करने वाला काम करता है उसे हम क्या कहते हैं? फेल कहते हैं. राइट. और उस काम का, उस फेल का जिस चीज पे असर होता है उसे हम क्या कहते हैं? मफ़ऊल कहते हैं. राइट. इन इंग्लिश वी से डूअर ऑफ वर्क इज कॉल्ड सब्जेक्ट. वर्ब इज वर्क or an action word that is called verb. Bearer of work. So now beta, first object. What is an object? The object of a sentence. The object, of a sentence, is the person thing that receive the action of a verb. That receives the action of a verb. Okay. Example.
Example, I eat a mango. I eat a mango. I subject, eat verb and mango object. कीअं पुट ॾिसो, तव्हांखे मां पहिरियों ॿुधाए चुकी आहियां पुट, त सब्जेक्ट चवंदा आहियूं कम जे कंदड़ खे, वर्ब चवंदा आहियूं कम खे, ऐं जंहिं ते कम जो असरु पवंदो आहे उनखे चवंदा आहियूं असां ऑब्जेक्ट चवंदा आहियूं. छा चवंदा आहियूं? ऑब्जेक्ट चवंदा आहियूं. नाओ मीन्स आई ईट अ मैंगो, मां अंब खावां थी. राइट, अंब खे मां थी खावां या मूंखे थो अंब खाए? मां खावां थी, असरु कंहिं ते थो पवे? अंब ते. मूं ते असरु नथो पए, पुटु मां अंब थी खां, अंब मूंखे नथो खाए. राइट, ओके. एंड टाइप्स ऑफ एन ऑब्जेक्ट, टू डायरेक्ट ऑब्जेक्ट एंड इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट. डायरेक्ट ऑब्जेक्ट एंड इनडायरेक्ट. गिव मी अ पेन. एग्जांपल बेटा, He gave me a pen. Direct object. He gave a pen. He gave a pen to me. This is a indirect object. Here it is, so put. Haan, it is, so he gave me a pen. Hina mukhe dini hika pen. Here it is, so he gave me, hina dini mukhe, a pen hika pen. Direct, simple, put subject, verb and object. Now he gave a pen. He gave a pen. Hina dini hika pen to me. Mukhe te cha thiyo sanjo indirect object. Cha thiyo putra indirect object. Now clear? Okay. Now, be careful beta. I am a teacher. Now in this sentence, I subject, am verb, a teacher object. No beta. ऑब्जेक्ट कीअं थियो हिन जो? कंहिं ते आई एम टीचर, मां पंहिंजो पाण थी ॿुधायां त मां हिकु टीचर आहियां, उस्तादु आहियां, त हिन जो उस्ताद कहिड़ो असरु पियो? करण वारी बि मां आहियां, जेका शइ मां आहियां उहा मां आहियां, पुटु मुंहिंजो प्रोफेशन आहे. हिन ते असरु त न पियो न बाबा? त हिन खे असां चवंदासीं ग्रामेटिकली कॉम्प्लीमेंट. वाट बेटा? कॉम्प्लीमेंट. कॉम्प्लीमेंट मीन्स इज़ाफ़ो करणु. कॉम्प्लीमेंट मीन्स इज़ाफ़ो करणु. कॉम्प्लीमेंट मीन्स इज़ाफ़ो करणु. नाओ कॉम्प्लीमेंट इज़ अ वर्ड फ्रेज ध्यान सां बाबा इज अ वर्ड फ्रेज Compliment is a word, phrase or clause that is necessary to
necessary to complete the meaning of the sentence. Complete the meaning of the sentence or an expression. Expressions. Right, beta. Pakka. Now, complement means adds more information now. Other means details about, more details about subject and subject or verb of the sentence. Right, beta. Complement means adds more details subject about subject or verb of the sentence. Right. Bin kisman jo put complement hundiyo ain. Hikdi hunda hai subject complement bhi hundi hai object complement. Hika subject complement and second object complement. First subject complement. First adds more details about subject of the sentences. Adds more details about subject of the sentence. Subject complement means adds more details about subject of the sentence. Jaka subject complement hundi aa putr oa asan ke vadhik information ya vadhik detail budhaindi aa jeko sentence mein subject hundo aa sha hunda aa putr subject hundo aa. Now example, now example, the baby is cute. The baby is cute yani he subject hai baby. बेबी की खूबी बुधाई थी वे तो ये तमाम घड़ो क्यूट है तो इन्फॉर्मेशन डिटेल असि कनी क्यूट दिनी. द बेबी इज अ क्यूट. द बेबी इज क्यूट. द बेबी इज क्यूट. तो क्यूट असानी पुट सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट. राइट बेटा. जेका असा के सब्जेक्ट कम के कंदड़ बाबत डिटेल्स बुधा उन्हें खूबियों खामियों हे असा होंगी है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट. होंगी है पुट सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट. नाओ नाव पुट सेकेंड होंगी है असि
कैसे पुट है मोर डिटेल अबाउट ऑब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस राइट बेटा अबाउट द सेंटेंस एग्जाम्पल यू मेड मी सेड यू मेड मी तमाम मुख्य उदास कयो आहे मी असो ऑब्जेक्ट आए ये शादी असांजी ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट राइट पुट यू मेड मी तमाम मुख्य कयो आहे सेड उदास त मुख्य तमाम शा कयो आहे सेड कयो आहे त मी ऑब्जेक्ट थी वयो त ही असांजी शा थींदी ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट शा थींदी ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट शा थींदी पुट ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट डिफरेंस बिटवीन ऑब्जेक्ट एंड कॉम्प्लीमेंट नाउ डिफरेंस बिटवीन ऑब्जेक्ट एंड कॉम्प्लीमेंट ओके डिफरेंस में डिफरेंस बिटवीन ऑब्जेक्ट एंड कॉम्प्लीमेंट ऑब्जेक्ट एंड कॉम्प्लीमेंट में कड़ो डिफरेंस है कड़ो फर्क है ओके एग्जाम्पल अहमद इज अ बॉय अहमद इज अ बॉय अहमद इज अ बॉय तो अहमद छा असो नाउन है यानी सब्जेक्ट आ त अहमद ही छोकरो है कें बे के बारे में नो बुधा वे अहमद के ही बारे में बुधा तो वे अहमद एक छोकरो है तो असि हि वी बॉय कॉम्प्लीमेंट ओके कॉम्प्लीमेंट थी वो वेरी गुड नाउ ऑब्जेक्ट जो एग्जाम्पल अहमद is beating the boy hane diso ahmed is beating the boy ahmed mare rahyo aaye chokre ke right putra ahmed mare rahyo aaye chokre te hi ahmed aaye hi vare boy jo kan other boy aaye second other boy aaye bio chokro aaye right putra सो नाउ अहमद इज बीटिंग द बॉय असो ऑब्जेक्ट राइट पुट सेंटेंस में जो सिंपल ऑब्जेक्ट है बाबा ऐसो एडे ध्यान कर द बॉय जो एक ही सेंटेंस में जो सब्जेक्ट के मुतलिक बुधाई वे तो वह असि होंगी है कॉम्प्लीमेंट के बे के बारे में बुधाई वो असि पुट ऑब्जेक्ट हों ओके So I think our topic, our lesson have finished. Now tomorrow I will see you again, meet you again, new topic, new lesson. So thank you so much and wish you best of luck.